हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय और एक अनदर वीडियो। दोस्तों चिक्स मानकर 7 डेज हिची तो 7 डेज रे मु चिक्स मान को वैक्सीन देवा पई जाउची। आउ के तो 6 दिन रे वैक्सीन करंती, आउ के तो 7 दिन रे वैक्सीन करंती, किंतु मु 7 डेज रे चिक्स मान को वैक्सीन करा पई जाउची। आउ जो दिन वैक्सीन करा जाय से दिन कोनोसी मेडिसिन दिया जीवो नाही, केवल लासोटा वैक्सीन दिया हुए। आउ आपण मन जदी पोल्ट्री फार्म करिया पई चाहउचंती ए गुडा को सब ध्यान देवा पड़ो, नचेत आपण मान जानचंती कोन होबो। वैक्सीन करिया समय रे चिक्स मान ऊपर टिके नजर पकेबे, काई ना चिक्स माने पूरा एपट सेपट पूरा धान दबड़ा हुवंती। आउ जदी गोटे चिक्स जदी डबल तोर वैक्सीन दे देबे ताहाले चिक्स मानकर प्रॉब्लम मध्ये आसी पारे, से ऊपर आपण मान टिके ध्यान देबे। तबे मु जो आईडिया रे वैक्सीन दउची से आईडिया आपण मान को शेयर करिया पय चाहे। वीडियो टी देखिने पूर्वरु चैनल नुआरा आछंती ताहाले सब्सक्राइब करंतु, आउ साइड जो बेल आइकन दियाची ऑल जगह रे क्लिक करंतु, जेबे भी वीडियो अपलोड करे आपण माने नोटिफिकेशन पाइबे। सेटिंग करा लेना, ट्राई करो जो ना। एटा ग्रेनेरो वायरलेस एटा की मोबाइल आशा करूँ दर्शक बंधु लासोटा वैक्सीन केमती दिया हुए टिके आइडिया पाइथिबे। वीडियो पसंद आले तबे लाइक करंतु, आ एपर्यंत सब्सक्राइब करना ताले सब्सक्राइब करंतु, आ साइड जो बेल आइकन दिया अछि ऑल जगह क्लिक करंतु। एमती इंटरेस्टिंग फार्मिंग रिलेटेड वीडियो गुडा को नोटिफिकेशन पाइबे।
दर्शक बंधु पुणी थोर देखा नेक्स्ट वीडियो रे नमस्कार।